हेलो दोस्तों, आज मेरे पास एक सोनी का 32 इंच का एलईडी टीवी आया है। इसका मॉडल नंबर ये है 32W602D। इसमें दिक्कत क्या थी, ये सेट डेड कंडीशन में था। तो सबसे पहले मैंने इसका अडाप्टर चेंज करके देखा, क्योंकि कस्टमर का अडाप्टर भी ख़राब था, कभी चल रहा था कभी बंद हो रहा था। तो उसके बाद में जब मैंने अपना अडाप्टर लगा के चेक करा तो सेट तब भी नो इंडिकेटर था। इसके अंदर सारे वोल्टेज बन रहे थे 1.8, 3.3, 1.2, 1.5, 5 वोल्ट। और उसके बाद में भी शायद डेड कंडीशन में था। उसके बाद में मैंने इसकी इन रेजिस्टेंस को चेक करा, जो मेन सीपीयू से लेकर इसकी EMMCIC के बीच में लगी हुई है। तो उसमें से यहाँ पे 75 ओम्स की नेटवर्क रेजिस्टेंस लगी है जो ओपन थी, जिसमें से मैंने इसको एक को जंपर कर दिया। उसके बाद मेरा सेट ओके हो गया है, ये देख सकते हैं आप। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें एंड कीप वॉचिंग।